नमस्कार दोस्तों, जीके वाले गोलू के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज के हम इस वीडियो में चौहान राजपूत वंश के ऐसे अनसुने महान योद्धा के बारे में जानेंगे जिन्होंने अपने सिर को धड़ से अलग होने के बावजूद भी युद्ध करना नहीं छोड़ा था। वे कोई और नहीं बल्कि ठाकुर किशोर सिंह निर्वाण थे। निर्वाण चौहान राजपूत वंश के ही एक प्रमुख अंग हैं। राव पिथोरस निर्वाण के वंशज परपूर्णा के निवासी किशोर सिंह निर्वाण अपने समय के एक महान योद्धा थे। किशोर सिंह निर्वाण परपूर्णा से बाहर कुछ सैनिकों सहित बंधा की ठानी में रहने लगे थे। किशोर सिंह निर्वाण खेतड़ी के शेखावत राजा से टक्कर लेते रहते थे। वह जब चाहते थे, उनका जब मर्जी करता था, वह खेतड़ी पर चढ़ाई कर देते थे और लूटपाट करके फिर अपने ठिकाने पर लौट जाते थे। खेतड़ी के राजा किशोर सिंह के इस व्यवहार से क्रोधित हो गए थे और आखिर में खेतड़ी के शेखावत राजा ने अपनी सेना लेकर किशोर सिंह निर्वाण पर आक्रमण कर दिया। अचानक ही खेतड़ी राजा के आक्रमण को देखकर किशोर सिंह निर्वाण अपने हवेली से बाहर निकले तो देखें कि चारों तरफ से उनके हवेली को घेर दिया गया है। वे अपने भाइयों के सहित उन सैनिकों से डटकर लड़ाई करने लगे। लड़ाई करते करते उनके सिर धड़ से अलग हो गए, फिर भी उन्होंने युद्ध करना नहीं छोड़ा था। तीनों भाइयों ने सैकड़ों दुश्मनों को खत्म कर दिया था। युद्ध करते करते ही जब उनका सिर धड़ से अलग हो गया था, फिर भी उन्होंने बराबर तलवार चलाता रहा। तीनों ने बराबर तलवार चलाते रहे। युद्ध अब समाप्ति के कगार पर था क्योंकि सूर्यास्त होने वाला था। जब सूर्यास्त हो गया तो तीनों भाई का सिर धड़ से अलग हो गया और वे तीनों वीर गति को प्राप्त हो गए। खेतड़ी के राजा को इस युद्ध में भारी जान माल की क्षति हुई थी। खेतड़ी में नीम थाना जाने वाली सड़क पर परपूर्णा से 1.5 किलोमीटर खेतड़ी की ओर बंधा की ठानी में आज भी किशोर सिंह निर्वाण और उनके दो भाई भोमियाजी के रूप में पूजित है और तीनों जुंझारों के चबूतरे बने हुए हैं। जनमानस में आज भी इनके प्रति बहुत श्रद्धा है। यह घटना लगभग 1887 के बीच की बताई जाती है। यदि यह वीडियो आपको थोड़ा सा भी इंफॉर्मेटिव लगा हो तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ऑल पे सिलेक्ट कर लीजिए। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत एंड वंदे मातरम।